वेलकम बैक डियर स्टूडेंट। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी स्टूडेंट अपना तारुफ करवाएं। जी मेरा नाम तैयबा नदीम है। आज मेरा तीसरा टेस्ट है पोर्टल लॉ का। जी ताइबा, आपसे एक सवाल भी किया जाएगा। डेट एंड टाइम किसे कहते हैं? टास्क बार में सिस्टम ट्रे के साथ डेट एंड टाइम मिल जाए। जी वेरी गुड। जी आपका स्कोर 40 से नीचे है, इसलिए 25 में से आपके 15 नंबर बन रहे हैं। वेरी गुड।